ये कोकोपीट है और साथ कंपोस्ट है इसके पत्तों की। तो हम अंगूर के पौधों को एयर क्लियर कर रहे हैं, यानी एक पौधे से ज़्यादा पौधे बनाने के लिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमने ये एक छोटी सी बोतल काटी है, इसमें हम ये ऐसे इसको भरेंगे, फिलिंग करेंगे इसकी। फिर प्लास्टिक है ना, हाँ, इसमें ये डालेंगे, ये इसके अंदर जड़ें भरेंगे इसकी एक साइड में। फिर इसके दूसरे हिस्से को भी हम भर लेंगे। नमी इनमें पहले ही मौजूद है और अगर कम हुई तो फिर हम इसको ढक्कन के ज़रिए नमी भी मुहैया करेंगे। अच्छा, अंगूर की बिल्कुल छोटी शाखों के लिए ये सवाल इस तरह करते हैं। ये पहले हमारे पास के फिच फिंगर के पौधे भी हैं, इसके देखते हैं, उसके साथ कुछ शाखा दे रहा तो उसके साथ। तो ये हमारे पास है बिच फिंगर का पौधा है। पौधा चूँकि छोटा है इसलिए हम इसको यहाँ इसको एयर ग्रेड लगाएंगे। तो उसके लिए हम इसे पहले इसकी शाख को थोड़ा सा छिलका इसका जो है इसको हम थोड़ा सा रगड़ लेंगे ताकि इस छिलके की जगह से इसकी शाखें जो है निकलेंगी। तो लकड़ी की को साफ करके छिलका हमने उतार दिया, बिल्कुल छिलका इसके ऊपर से हम उतार देंगे, यानी इसी खाली जगह से फिर इसके जड़ें जो है वो निकलेंगी। तो अब हम ऐसे करेंगे, ये इसके ढक्कन के साथ, इसका जो ढक्कन है इसके साथ हम इसको थोड़ा सा टाइट करके बांध देंगे, क्योंकि इसको उसके साथ फिर बांधेंगे उसके बाद, ताकि ये आपस में खुले ना। तो ये इसके अंदर हमने कंपोस्ट और कोकोपीट डाली है और ये हमारा प्रोसेस है उसको। अब हम इसको इस कटे हुए हिस्से को जो हमने जिसकी हमने रगड़ाई की थी उसको इसके अंदर डाल दें ऐसे। ये हमारा ये हिस्सा इसके अंदर आ गया। ये अब इसको इसके साथ इसलिए बांध देंगे ताकि ये अपने वजन से की वजह से टूटे ना, और इसका वजन भी ऊपर कायम रहे। तो इसको हम एक और डोरी लगा देंगे जो इसको ऊपर है पकड़ के रखेगी ताकि ये टेनी टूटे ना। ये हमारा विच फिंगर है जी, छोटा सा। गुज़श्ता साल हमने ये मंगवाए थे पौधे, पौधा भी 1 साल का नहीं हुआ। ये हमने इसको ऐसे लगा दिया। अब हम इसको इसके साथ ऊपर बांध देंगे रस्सी लेके, वो मैं लगाता हूँ बस। तो हम ताकि ये वज़न से टूटे ना, मेरे ऊपर बांध देंगे ताकि ये अपना वज़न, इसका वज़न जो है वो टहनी पहना पड़े, वो टहनी साथ से टूटे ना। टहनी इसको सारा में दे रखें और वज़न बोतल का जो है वो इस पे नहीं पड़ेगा। और ये आप देख सकते हैं आगे वाला छोटा बन जाएगा। अब हम इसको इस टहनी को एयर लेयर करेंगे। इसका एक हिस्सा यहाँ से कर लेते हैं, यहाँ से पीछे वाला ताकि बना रहे हैं और आगे वाले को हम ये लेयर कर दें। इसके लिए मैं